सो हे गाइस, आज की इस वीडियो में हम अनबॉक्सिंग करेंगे एक ऐसे बेस्ट बजट स्मार्ट फिटनेस बैंड की जो कि ज़ेब्रानिक्स की तरफ से आपको देखने को मिल जाता है। आज की इस वीडियो में हम करेंगे इसकी अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू। तो अगर आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छी लगी तो इसे लाइक कर देना और बिना किसी देरी के अनबॉक्सिंग शुरू करते हैं। तो ये है ज़ेब्रानिक्स की ऑलवेज अहेड स्मार्ट फिटनेस बैंड जो कि आपको कस्टम फेस वॉच का भी ऑप्शन देती है। फुल टच स्क्रीन आपको यहाँ पर मिल जाती है। हार्ट रेट मॉनिटर आपको यहाँ पर इस स्मार्ट वॉच में मिल जाता है। ये वाटर रेजिस्टेंट स्मार्ट वॉच है। इसमें आप अपना अलार्म सेट कर सकते हैं एंड और भी आप काफ़ी सारे काम कर सकते हैं। इस वीडियो में हम इसमें कवर करेंगे सारी बातें। और चलिए हम इसे जल्दी से अनबॉक्स कर लेते हैं। आप इसे अपने एंड्रॉयड और iOS डिवाइस के साथ भी कनेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए हम इसे जल्दी से अनबॉक्स कर लेते हैं। तो इस स्मार्ट वॉच में आपको नॉर्मल पैकेजिंग देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आपको एक मैनुअल मिल जाती है जिसे आप पढ़कर कुछ भी सीख सकते हैं, बट यहाँ पर आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए हम इसे जल्दी से साइड कर देते हैं। सबसे पहले यहाँ पर आपको इसका चार्जिंग अडेप्टर मिल जाता है। ये एक स्मार्ट वॉच है जिसके साथ आपको यहाँ पर रेड कलर का एक्स्ट्रा स्ट्रैप मिल जाता है जो कि काफ़ी बहुत ही कमाल का है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं इसे जल्दी से अनबॉक्स करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं रेड कलर का स्ट्रैप काफ़ी अमेजिंग है। अगर क्वालिटी की बात करें तो एक नंबर है। यहाँ पर आपको कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ देखने को नहीं मिलता। तो चलिए हम इसे आराम से देख लेते हैं क्योंकि अनबॉक्सिंग काफ़ी फास्टली हो चुकी है। तो चलिए इस स्मार्ट वॉच को देखते हैं। यहाँ पर आपको कुछ इस तरह की प्रोटेक्टिव फिल्म लेयर मिल जाती है जिसे आप उतार सकते हैं आसानी से, और ये कोई मुश्किल काम नहीं होता। तो चलिए फालतू की बातों को दूर करते हैं। तो चलिए हम इसका ओवरव्यू कर लेते हैं। अगर ओवरव्यू की बात करें तो फ्रंट साइड यहाँ पर आपको काफ़ी शाइनी पैनल मिल जाता है जो कि जेट ब्लैक है, बट अगर आप ध्यान से देखें तभी आपको यहाँ पर स्क्रीन दिखेगी। अदरवाइज़ अगर आप इसे लगा कर देखें तो ये आपको स्क्रीन का पता नहीं लगने देगा कि कहाँ से शुरू होती है और कहाँ से ख़त्म होती है। ओवरऑल क्वालिटी की बात करें तो क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, नॉट बैड एट दिस प्राइस। अगर आप यहाँ पर इसके प्राइसिंग की बात करें तो यहाँ पर आपको ये 2500 रुपये में, सिर्फ यहाँ पर आपको 2500 रुपये में ये प्रीमियम क्वालिटी की स्मार्ट वॉच मिल जाती है, और जिसे आप अपने स्मार्टफोन के साथ कनेक्ट कर सकते हैं, चाहे वो एंड्रॉयड हो या फिर iOS हो। तो यानी कि आप दोनों प्लेटफॉर्म पर कनेक्ट कर सकते हैं और ये आपकी सारी एक्टिविटी को मॉनिटर करेगी। तो उसकी भी हम टेस्टिंग करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर आपको मैं रेड स्ट्रैप दिखा देता हूँ। काफ़ी कूल लगता है क्योंकि यहाँ पर आपको कॉम्बिनेशन मिल जाता है, ब्लैक एंड रेड का कॉम्बिनेशन काफ़ी कूल है। सबसे पहले हम इसे चार्ज कर लेते हैं क्योंकि यहाँ पर आपको ये चार्ज नहीं मिलेगी, अगर मिलेगी तो काफ़ी कम मिलेगी। तो चार्ज करना काफ़ी ईजी है, बट यहाँ पर मेरे को इसका चार्जिंग अडेप्टर पसंद बिल्कुल भी नहीं आया। यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की क्लिपिंग मैकेनिज्म में ये काम करता है। तो नॉर्मली क्या होता है कि मैग्नेटिक क्लिप होती है, बट यहाँ पर आपको कुछ इस तरह की मिलती है जो कि मेरे को काफ़ी अच्छी तो नहीं लगी, बट ठीक ठाक है, नॉर्मली काम चल जाएगा। तो चलिए हम इसका ओवरव्यू कर लेते हैं। मैंने इसे चार्ज कर लिया है, 1 से 1.5 घंटे तक ये फुल चार्ज हो जाती है और इसका जो स्टैंड बाय टाइम है 30 दिन तक है। यानी कि 30 दिन तक अगर आप इसमें कुछ भी नहीं करते तो ये वर्किंग कंडीशन में रहेगी। एंड ओवरऑल यहाँ पर आपको इसकी क्वालिटी देखने को मिल जाती है काफ़ी अच्छी। एंड इसे आप अगर कनेक्ट करना चाहते हैं तो ज़ैप फिट नाम की एप्लीकेशन है जो कि आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगी और ऐप स्टोर पर भी मिल जाएगी। ज़ैप फिट 20 सीरीज़, तो ये 20 सीरीज़ की वॉच है। आप इसे आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से। जैसे ही आप इसे डाउनलोड कर लेते हैं तो ब्लूटूथ की हेल्प से आप इसे कनेक्ट कर लीजिए और कनेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर इस स्मार्ट वॉच की सारी स्टेटस मिल जाती है। तो चलिए हम इसके फीचर्स के बारे में जल्दी से बात कर लेते हैं। इसमें आप कस्टम फेसेस लगा सकते हैं इस वॉच में। सबसे पहले आप अपनी एप्लीकेशन के थ्रू कोई भी फेस को डाउनलोड कर सकते हैं। काफ़ी इजी टू डाउनलोड है। यहाँ पर जैसे आप अपना इंटरनेट ऑन करते हैं तो आपको यहाँ पर लिस्ट काफ़ी लंबी मिल जाती है जिसे आप डाउनलोड करते ही, जैसे अगर आपके स्मार्ट वॉच कनेक्टेड है मोबाइल के साथ तो उसे ये मोबाइल अपलोड कर देगा वॉच की तरफ और वॉच में जो फेसेस आपने डाउनलोड किया है वो ईजिली लग जाएगा। तो यानी कि आप डेली वॉच के फेसेस को चेंज कर सकते हैं। आपको यहाँ पर कोई भी बोरिंग मेन्यू देखने को नहीं मिलती। एंड यहाँ पर अगर इसकी डिस्प्ले क्वालिटी की बात करें तो डिस्प्ले क्वालिटी काफ़ी ब्राइट है। अब तक की जितनी भी मैंने स्मार्ट वॉचेस का रिव्यू किया उसमें से यह सबसे बेस्ट क्वालिटी का पैनल यूज़ किया गया इसमें, क्योंकि यहाँ पर आपको काफ़ी ब्राइट डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। अगर यहाँ पर बात करें एंड्रॉयड वॉच की, वो अलग सिनेरियो पर चले जाते हैं, बट अगर फिटनेस वॉच की बात करें तो ये सबसे बेस्ट है क्योंकि यहाँ पर आपको 5 लेवल की ब्राइटनेस लेवल मिल जाती है। यहाँ पर आप इसकी क्वालिटी देख सकते हैं। एंड अगर आप इसे धूप में भी देखेंगे तो आप इजीली अपने टाइम वगैरह देख सकते हैं, या फिर हार्ट रेट सेंसर या फिर कुछ भी एक्टिविटी है आप इजीली देख सकते हैं अगर आप काफ़ी धूप में से देखते हैं। एंड यहाँ पर आपको इसमें नॉर्मल मेन्यू मिल जाती है।
एंड अगर आप अपने मोबाइल में कोई भी सेल्फी या फिर इस तरह की पर्टिकुलर प्लेस पर अगर आप अपना मोबाइल रख देते हैं एंड आप ग्रुप फ़ोटो खींचना चाहते हैं तो आप अपनी वॉच की हेल्प से क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे आप वॉच पर कैमरे पर टैप करेंगे तो ये फ़ोटो को क्लिक कर देगा। यह भी काफ़ी अच्छा और यूज़फुल फीचर है। अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिए। इसमें से आपको कोई भी फीचर अच्छा लगा हो तो ज़रूर कमेंट करके मेरे को बताइए। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें आपको नोटिफिकेशन का ऑप्शन मिल जाता है। यह सबसे बेस्ट ऑप्शन है। अगर आपको कॉलिंग आती है तो ये डिस्प्ले कर देगा और वाइब्रेट भी करेगा। एग्जाम्पल के लिए अगर आप बाइक चला रहे हैं या फिर कोई भी एक्टिविटी कर रहे हैं, आपका मोबाइल आपसे दूर है, यानी कि आपकी पॉकेट में है या फिर कहीं और रखा हुआ है, तो आपको यहाँ पर आपकी वॉच की हेल्प से पता लग जाएगा कि कौन सा कोई आपका दोस्त मैसेज कर रहा है या फिर फेसबुक पर कोई नोटिफिकेशन आया, इंस्टाग्राम पर कोई नोटिफिकेशन आया, तो आपको इस वॉच की हेल्प से इंस्टेंट नोटिफिकेशन मिल जाएगा। अगर कॉलिंग आ रही है तो उस पर आपको उसका नेम और यहाँ पर नंबर शो होगा। तो ये भी काफ़ी अच्छा फीचर है। जस्ट आपको अपनी स्मार्ट वॉच को अपने फ़ोन के साथ कनेक्ट करना है। अगर आपको कोई इंपॉर्टेंट मैसेज आता है तो आप इसकी हेल्प से रीड कर सकते हैं। एंड आपको इसमें स्टेप काउंट, हार्ट रेट सेंसर, वाटर रेजिस्टेंट भी आपको ये मिल जाती है। एंड इवन कि अगर आप इसमें वेदर देखना चाहते हैं इस स्मार्ट वॉच में तो वो भी आप देख सकते हैं। जस्ट आपको अपने मोबाइल के साथ इसे कनेक्ट करना है। और अगर आप अपने मोबाइल का म्यूज़िक कंट्रोल करना चाहते हैं, ब्लूटूथ के साथ आपने कनेक्ट किया हुआ है, तो आप इजीली नेक्स्ट, पॉज या फिर प्रीवियस कर सकते हैं। एंड वेदर भी आपको इसमें देखने को मिल जाता है। इसमें आपको फ्लैश लाइट का ऑप्शन मिल जाता है। फ्लैश लाइट यानी कि इसकी जो स्क्रीन है वो इतनी ब्राइट हो जाएगी कि आपको अंधेरे में कुछ तो कुछ दिखाई देगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी ब्राइट हो चुकी है ये स्क्रीन। यहाँ पर लाइटिंग बहुत है इसलिए आपको इतना इफेक्ट नहीं दिखाई देगा, बट मैंने इसे टेस्ट किया है, काफ़ी अच्छे से ये वर्क करता है। इसमें आपको हार्ट रेट सेंसर तो मिल ही जाता है, बट यहाँ पर अगर आप इसमें स्टेप काउंट करते हैं तो आपको यहाँ पर गोल्स मिल जाते हैं। अगर आप गोल्स को कंप्लीट करते हैं तो यहाँ पर आप इजीली अपनी कैलोरी को बर्न कर सकते हैं। एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं जो मैंने रेड स्ट्रैप लगाया हुआ काफ़ी कमाल का लग रहा है। ब्लैक एंड रेड का कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छा लगता है। अगर स्क्रीन क्वालिटी की बात करें तो स्क्रीन क्वालिटी काफ़ी अच्छी है अगर यहाँ पर इस प्राइस के अकॉर्डिंग देखा जाए। तो ओवरऑल ये स्मार्ट वॉच काफ़ी अच्छी है। अगर आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मैं मिलता हूँ अगली और एक्साइटिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस, फिर मिलते हैं, बाय बाय।